भास्कर जी प्लीज पिकअप द कॉल। भास्कर जी किसी ने आपको दिल से कॉल लगाया है, प्लीज उसका कॉल उठाए और बात करें। भास्कर जी को आपको कॉल कर रहा है, आपसे बहुत जरूरी काम है तो आपके पास कॉल लगाया है। भास्कर जी प्लीज कॉल उठाए और बात करें। मिस्टर भास्कर प्लीज पिकअप द कॉल। भास्कर जी प्लीज उसका कॉल उठाए और उससे बात करें। भास्कर जी प्लीज पिकअप द कॉल। भास्कर जी प्लीज पिकअप द कॉल।